नजला, जुकाम, खांसी, दमा, खराटे के लिए चिकित्सा। जौ, बार्ले एक किस्म का अनाज होता है जो कुछ कुछ गेहूं जैसा दिखता है। बाजार से लगभग 250 ग्राम जौ ले आएं। ध्यान रहे कि इसमें घुन न लगा हुआ हो। इसे साफ कर ले। मंद मंद आग पर कड़ाही में डालकर भून ले। ध्यान रहे कि जले नहीं। इसके बाद इसे मोटा मोटा कूट पीस ले। जरूरत के समय एक बड़ा चम्मच जौ का चूर्ण लेकर उसमें एक छोटा चम्मच देशी घी मिलाकर तेज गरम तवे पर या तेज गरम लोहे की कड़छी में डालकर इसका धुआं नाक से या मुंह से खींचें। यदि लकड़ी के जलते हुए कोयले पर डालकर धुआं खींचे तो और भी अधिक लाभदायक है। धुआं लेने के 15 मिनट पहले और 2 घंटे बाद तक ठंडा पानी न पिए। प्यास लगे तो गर्म दूध पिए। यदि बार बार मुंह सूखता हो और प्यास लगती हो तो ये प्रयोग न करें। नए जुकाम में जब सिर भारी हो और नाक बंद तब यह प्रयोग करें और चमत्कार देखें। 5 मिनट में फायदा होगा। खांसी, दमे में इन्हेलर की तरह तत्काल फायदा दिखता है। खर्राटे में प्रतिदिन ये धुआं लें। सुबह शाम किसी भी समय ले सकते हैं। कोई साइड इफेक्ट नहीं। बच्चों और गर्भवती महिलाओं के लिए भी सुरक्षित। अन्य दवाओं के साथ भी इसका प्रयोग किया जा सकता है। बदलते मौसम में स्वस्थ भी प्रयोग करें ताकि न जले जुकाम से बच सकें। दिन में 4 बार तक प्रयोग कर सकते हैं। एक समय में 4 बड़े चम्मच जौ घी मिलाकर प्रयोग कर सकते हैं। यदि बार बार मुंह सूखता हो और प्यास लगती हो तो ये प्रयोग न करें। नजला, जुकाम,